हाय फ्रेंड्स, आई एम रजनीकांत। वेलकम यू टू माय यूट्यूब चैनल सुमंत डिजिटल इंग्लिश ट्यूटोरियल वीडियोस। डियर फ्रेंड्स, आई हैव ब्रॉट द समरी ऑफ द शॉर्ट स्टोरी एन एस्ट्रोलॉजर्स डे रिटन बाय आर के नारायण। तो प्रिय मित्रों, आज मैं आप लोगों को एन एस्ट्रोलॉजर्स डे छोटी कहानी, जिसे कि आर के नारायणन ने लिखा है, का सारांश अंग्रेजी और हिंदी में बताने जा रहा हूँ। तो लेट्स स्टार्ट द स्टोरी एट ए ग्लांस। वंस इन ए टाउन ऑन ए बिजी क्रॉसिंग एन एस्ट्रोलॉजर यूज्ड टू सिट अंडर ए tamarind tree from morning till evening. He was so dressed and with all his equipments spread before him that the people were attracted towards him in a large number. He also answered their questions in such a way that most of them were satisfied. One evening, when the astrologer was ready to go home, a man came to him and pressured him to answer his questions. Under the pressure of his client, he had to answer his questions. As soon as the man lit his cigar, the astrologer caught a glimpse of his face by the match light. The astrologer felt uncomfortable, yet he gathered his courage. The man said, "Shall I succeed in my present search?" The astrologer said, "You are left for dead, am I right? Oh, tell me more." "A knife has passed through you once," said the astrologer. "Good fellow." He bared his chest to show the scar. "What else?" "And then you were pushed into a well nearby in the field. You were left for dead." "I should have been dead if some passerby had not chanced to peep into the well," exclaimed the other, overwhelmed by enthusiasm. When shall I get at him?" he asked, clenching his fist. "In the next word," answered the astrologer. "He died 4 months ago in a far-off town. You will never see any more of him." The other groaned on hearing it. The astrologer proceeded, "Guru Nayak, you know my name also?" The other said in a surprise, "I know everything, Guru Nanak. Listen to me carefully. Your village is 2 days' journey in the north. Take the next train and go away. There is a danger to your life if you go away from home. Take this sacred ash and rub it on your forehead and go home. Never travel southward again." The astrologer also told him that his enemy was crushed under a lorry and died. Hearing this, the man was delighted. He gave the astrologer a handful of coins and went away. Now it was too late. The astrologer picked up his articles and reached home. His wife was waiting for him anxiously. After dinner, he told her the whole story, how he misguided his enemy and assured him that his enemy was not alive. So he left his search. In this way, from that day, he was the most carefree man. तो प्रिय मित्रों,
अब इसका हिंदी रूपांतर देखें। एक बार एक नगर में एक ज्योतिषी इमली के पेड़ के नीचे एक व्यस्त चौराहे पर सवेरे से शाम तक बैठा करता था। वह ऐसे वस्त्र पहनता था और अपना सारा सामान अपने सामने इस प्रकार फैला लेता था कि बड़ी संख्या में लोग उसकी ओर आकर्षित होते थे। वह उनके अधिकांश प्रश्नों के उत्तर भी इस प्रकार देता था कि उनमें से अधिकांश संतुष्ट हो जाते थे। एक दिन शाम को जब ज्योतिषी घर जाने को तैयार था, तब एक आदमी उसके पास आया और अपने प्रश्नों के उत्तर देने के लिए उस पर दबाव डाला। अपने ग्राहक के दबाव में उसके प्रश्नों का उत्तर उसे देने पड़े। ज्यों ही व्यक्ति ने अपना सिगार जलाया, माचिस की रोशनी में ज्योतिषी ने उस व्यक्ति के चेहरे की एक झलक देखी। ज्योतिषी परेशान हो गया, किंतु उसने अपने साहस को बटोरे रखा। उस व्यक्ति ने कहा, क्या मैं अपनी वर्तमान खोज में सफल होऊंगा या नहीं? ज्योतिषी ने कहा, तुम मृत पर अप्राय छोड़ दिए गए थे, क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? अरे मुझे कुछ और बताओ, एक बार तुम्हारे ऊपर चाकू से वार हुआ? ज्योतिषी ने कहा। अच्छे व्यक्ति, उसने अपना घाव दिखाने के लिए अपनी छाती खोली, और भी कुछ? और फिर तुम्हें खेत के पास के कुएं में ढकेल दिया गया, तुम्हें मृत प्राय छोड़ा गया। यदि कुछ व्यक्ति उस रास्ते से जा रहे थे, कुएं में न झांकते, तो मैं तो मर ही गया होता, दूसरा व्यक्ति चिल्लाया। वह आदमी जोश में भर गया। अपनी मुट्ठी को भींचते हुए उसने कहा, मैं उसे कब पकड़ पाऊंगा? अगले संसार में, ज्योतिषी ने उत्तर दिया। वह 4 महीने पूर्व एक दूर नगर में मर गया, तुम अब उसे नहीं देख पाओगे। यह सुनकर दूसरा व्यक्ति गुर्राया। ज्योतिषी ने आगे कहा, गुरु नायक, आप मेरा नाम भी जानते हो? दूसरे व्यक्ति ने आश्चर्य से कहा, ए गुरु नायक, मैं सभी कुछ जानता हूँ, मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम्हारा गांव उत्तर की ओर है, यात्रा में 2 दिन लगते हैं, अगली गाड़ी पकड़ो और यहाँ से चले जाओ। यदि तुम घर से बाहर जाओगे तो तुम्हारे जीवन को खतरा है, यह पवित्र राख लो और अपने माथे पर मलो और जाओ, घर जाओ, दक्षिण की ओर पुनः यात्रा मत करना। ज्योतिषी ने यह भी बताया कि उसका शत्रु एक लारी के नीचे कुचल गया और मर गया। यह सुनकर वह व्यक्ति बहुत प्रसन्न हुआ, उसने ज्योतिषी को मुट्ठी भर सिक्के दिए और चला गया। अब बहुत देर हो गई थी, ज्योतिषी ने अपना सामान उठाया और घर पहुंच गया। उसकी पत्नी उत्सुकता से उसकी प्रतीक्षा कर रही थी। रात्रि भोजन के बाद उसने उसे पूरी कहानी सुना दी कि किस प्रकार उसने अपने शत्रु को बहकाया और उसे विश्वास दिलाया कि उसका दुश्मन जीवित नहीं है, इसलिए उसने अपनी तलाश छोड़ दी है। इस प्रकार उस दिन से वह अत्यंत निश्चिंत व्यक्ति बन गया। तो डियर गाइस, होप यू मस्ट हैव एंजॉयड दिस वीडियो। वॉच दिस वीडियो अगेन एंड अगेन फ्रॉम टॉप टू टो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Bye.